हेलो फ्रेंड्स, प्लैनेट ऑफ फूड में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे तुलसी का काढ़ा। कोरोना के इस टाइम में और साथ ही में जब विंटर आ रही है, हमें अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है, जिसके लिए आज हम बनाएंगे तुलसी का काढ़ा। इसे बनाना बहुत आसान है। आइए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अब हम एक पैन लेंगे, उसमें हम 1.5 कप पानी डाल लेंगे। 3 साबुत काली मिर्च लेंगे, उसे डालेंगे। साथ ही में एक हरी इलायची लेंगे, उसे हम बीच में से तोड़ के डाल देंगे। 2 लौंग, 1/4 टीस्पून जीरा, 1/4 टीस्पून अजवाइन, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून गुड़। ये गर्म पानी में अपने आप मेल्ट हो जाएगा। 10 से 12 तुलसी के पत्ते, जिन्हें मैंने बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है, इन्हें हम बीच में से तोड़ के डाल देंगे। हम इसे एक बार चला लेंगे। हम इसे 8 से 10 मिनट तक के लिए कम फ्लेम पर पकने देंगे, जब तक कि हमारा जो 1.5 कप पानी है वो 1 कप तक रह जाए। दस मिनट हो गए हैं, हम अपनी फ्लेम को बंद करेंगे। अपने काढ़े को एक कप में छान लेंगे। हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। आप इसे इन सर्दियों में पिएं और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करें, और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि ये काढ़ा आपको कैसा लगा। साथ ही में मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।